तो गाइज इसके लिए मैं यूज करने वाला हूँ ये वाला एक 775 DC मोटर। समझ रहे हो ना। हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अदर वीडियो इन माय यूट्यूब चैनल आरके एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं बनाने वाला हूँ एक धासु टेबल फैन, जो कि मैंने पहले ही बना लिया है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज यार इसके लिए मुझे इसे उठाना पड़ेगा। तो गाइज यार यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से इस टेबल फैन को बनाया है और आप इसकी लुकिंग देख सकते हो। तो गाइज यार इसकी लुकिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और आप इसे पीछे से भी देख सकते हो। तो चलिए चलते हैं अपनी स्टूडियो में बिना किसी टाइम वेस्टिंग के अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और आप बिना सब्सक्राइब किए भाग मत जाना। तो गाइज यार इस टेबल फैन को बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसका बेस तैयार करूंगा। तो गाइज यार इसका बेस तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ इस टाइप से एक पीस कट कर लिया है। तो चलिए गाइज मैं आपको इसकी डायमेंशन दिखा देता हूँ। तो गाइज यार आप इसका डायमीटर देख सकते हो लगभग 15 सेंटीमीटर है, और गाइज यार आप इसकी चौड़ाई भी देख सकते हो लगभग 4 सेंटीमीटर के करीब है। इसके बाद गाइज मैंने यहाँ पर 15 सेंटीमीटर डायमीटर का एक गोल पीस कट कर लिया है, जिसे मैं इसके अंदर लगाने वाला हूँ, अंदर या ऊपर आप कह लीजिए। तो चलिए मैं फटाफट से इसे फिक्स कर लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखा देता हूँ। गाइस यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से पीवीसी सीट को चिपका लिया है। अब चलिए इसके मेन वाले स्टैंड पर आते हैं। तो गाइस यार इसके स्टैंड को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ इस टाइप से दो के पेयर में पीस कट कर लिए। मैं आपको इनकी डायमेंशन दिखा सकता हूँ। तो गाइज यार इसकी डायमेंशन देख सकते हो 3 × 11 सेंटीमीटर है, और गाइज इसकी डायमेंशन 4 × 11 सेंटीमीटर है। तो चलिए मैं चारों को चिपका कर एक बॉक्स नुमा आकृति बना लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से इन्हें चिपका कर एक बॉक्स टाइप का बना लिया है, और मैंने यहाँ पर कुछ इस टाइप से 2 होल कर दिए हैं। तो गाइज यार आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हो कितनी अच्छी आई हुई है। गाइज यार इसके बाद मैंने कुछ यहाँ पर इस टाइप से 4 पीवीसी सीट के टुकड़े कट कर लिए हैं, जिनमें 2 एक साइज के हैं और ये वाले 2 एक साइज के हैं। तो गाइज यार इनकी डायमेंशन आप यहाँ स्क्रीन पर देख ही सकते हो, लगभग 4 × 15 सेंटीमीटर के ये 2 पीस हैं और 2.7 × 11 सेंटीमीटर के ये 2 पीस हैं। तो गाइज चलिए मैं इन्हें भी चिपका कर कुछ इसी टाइप का बॉक्स बना लेता हूँ, और गाइज मैं इसे कुछ इस टाइप से बनाऊंगा कि मैं इन्हें जब इसमें लगाऊं तो ये फ्रीली मूव करने चाहिए कुछ इस तरीके से। तो गाइज चलिए मैं इन्हें बना लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से चारों पीसेज को चिपका लिया है, और गाइज मैंने पीछे कुछ इस टाइप से इसकी कटिंग कर दी है। गाइज यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मैंने इससे सीधी लाइन में कटिंग नहीं किया है, यहाँ पर थोड़ी सी गैपिंग कर दी है ताकि ये अच्छी तरीके से मूव हो सके। और गाइज इसके आगे मैंने कुछ इस टाइप से एक कटिंग कर दी है। इसके बाद गाइज मैंने यहाँ पर कुछ इस टाइप से एक पीवीसी पाइप ले लिया था और उसके ऊपर एक गोल पीस चिपका दिया है। और गाइज इसके बाद मैंने कुछ इस टाइप से इसकी भी कटिंग कर दी है, जिसके लिए इसके अंदर मोटर काफ़ी आसानी से फिक्स हो जाता है। तो गाइज इस कटिंग में कुछ इस टाइप से मैं इसे फिक्स करने वाला हूँ। अब गाइज चलिए इसके मोटर पर आते हैं। तो गाइज इसके लिए मैं यूज करने वाला हूँ ये वाला एक 775 DC मोटर। समझ रहे हो ना। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना। सॉरी गाइज, खैर ये तो एक मजाक था। मैं उसकी जगह पर ये वाला मोटर यूज करने वाला हूँ, जो कि इसके अंदर आसानी से फिट हो जाता है। मैं आपको एक बार लगाकर दिखा देता हूँ। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से इसमें फिक्स हो गया है, और इसमें मैं नट बोल्ट की सहायता से इसे लगा दूंगा। तो गाइज चलिए मैं इन सभी पीसेस को असेंबल करता हूँ और इन्हें आपस में फिक्स कर लेता हूँ। उसके बाद मैं इन्हें इस वाले पीस पर ऊपर फिक्स करूँगा। तो गाइज यार इन दोनों पीसेस को आपस में ज्वाइन करने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ इस टाइप से एक नट बोल्ट ले लिया, और उसमें मैंने ये मार्कर का एक खुक्कल डाल दिया है। तो चलिए मैं इन्हें लगा लेता हूँ। तो गाइज यार आप इसे देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से इसे फिक्स कर लिया है, और गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो ये कुछ इस टाइप से फ्रीली मूव कर पा रहा है। तो गाइज इसे मैं कुछ इस टाइप से इस पर लगाने वाला हूँ। तो चलिए मैं इसे इस पर लगा लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइज यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से इसे फेविक्विक से फिक्स कर लिया है। अब चलिए इसके आगे के प्रोसेस पर आते हैं। तो गाइज यहाँ पर मैंने कुछ इस टाइप से वही वाला एक पाइप का टुकड़ा ले लिया था, जिसे मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया था। तो गाइज यहाँ पर मैंने कुछ इस टाइप से कटिंग कर दी है, और इसमें मैंने कुछ छेद कर दिए हैं। तो चलिए अब मैं इसे इसके ऊपर फिक्स कर लेता हूँ। और गाइज इसे इसके ऊपर फिक्स करने के बाद चलिए मैं इस पर फटाफट से पेंट भी कर लेता हूँ, फिर मिलता हूँ 1-2 घंटे बाद। 2 hours later.
हाँ तो गाइस यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से इस पर कलर कर लिया है। आप बताइए कि कलर कैसा लग रहा है। वैसे कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब चलिए इसके आगे के प्रोसेस पर आते हैं। तो चलिए गाइस जब इसके कनेक्शन पर आते हैं, ऊपर मैं मोटर फिट करूंगा। तो गाइस मैं नीचे यहाँ पर स्विच और रेगुलेटर के लिए कटिंग करूंगा। तो चलिए गाइस मैं फटाफट से कटिंग कर लेता हूँ और फिक्स करता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। अब गाइस मैं यहाँ पर कुछ इस टाइप से एक मोटर ले लेता हूँ, जिसमें मैंने कुछ 4 वायर लगा दिए हैं। 2 एक साइड लगाए हैं, 2 एक साइड लगाए हैं, क्योंकि ये गाइस काफ़ी पतले वायर थे और मेरे पास कोई अच्छा सा वायर नहीं था। गाइस चलिए मैं इसको इसमें फिक्स करता हूँ और सभी के कनेक्शन करता हूँ। इससे पहले कि मैं कनेक्शन करूँ आपको मोटे मोटे कनेक्शन बता देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप इस कंट्रोलर में देख सकते हो कि 4 पिंस दिए हुए हैं। इसके पीछे जब आप पलटोगे तो कुछ इस टाइप से। तो गाइस यहाँ पर आपको 4 चीज़ें लिखी हुई दिखाई देंगी। ये पावर प्लस, मोटर माइनस और ये पावर का वायर। तो गाइस यहाँ पर मुझे बैटरी के 2 वायर कनेक्ट करने हैं और यहाँ पर हमें मोटर के 2 वायर कनेक्ट करने हैं। तो वहाँ से मोटर के 2 वायर ले जाकर सीधे मैं यहाँ कनेक्ट कर दूंगा और यहाँ से 2 वायर एक स्विच की सहायता से होते हुए डीसी सॉकेट में कनेक्ट कर दूंगा। तो चलिए मैं सबसे पहले कनेक्शन कर लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से इसके कनेक्शन कंप्लीट कर लिए। यहाँ पर गाइस मोटर का पॉजिटिव वायर यहाँ पर मोटर के पॉजिटिव पर कनेक्ट कर दिया है और मोटर का निगेटिव वायर मोटर के निगेटिव पर। और गाइस यहाँ पर मैंने पावर प्लस का एक वायर सीधा ले जाकर डीसी सॉकेट पर डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया है और पावर माइनस का एक स्विच की सहायता से यहाँ से ले जाकर मैंने डीसी सॉकेट के दूसरे पिन से कनेक्ट कर दिया। तो गाइस इस टाइप से मैंने इसके कनेक्शन कंप्लीट कर लिया। लगभग ये फैन इतना बनकर कंप्लीट हो गया है। अब चलिए गाइस इसके आगे के प्रोसेस पर आते हैं। तो गाइस अब इसका केवल एक ही पार्ट बचा है, वो है इसका जाली। और मुझे अभी इसका बेस लगाना है और कुछ इस टाइप से इसके पीछे का एक मुझे पीस कट करना है। तो गाइस इन्हें मैंने पहले ही बनाकर रख लिया था। तो चलिए अब इसके मेन पार्ट जाली पर आते हैं। गाइस यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने जाली के लिए कुछ इस टाइप से बहुत से वायर कट कर लिए हैं और भी गाइस मैंने बहुत सारे वायर कट किए हैं। ये मैंने ट्रेलर के लिए इतने कट कर लिए हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से एक की शेप तैयार की है। इसे मैंने यहाँ से इतना लंबा कर दिया और यहाँ से मैंने बेंड किया है कुछ इस टाइप से। और गाइस यहाँ से मैंने इसे ज़्यादा बेंड किया है और यहाँ पर मैंने कुछ इस टाइप से इसके बाद गाइस मैंने कुछ इस टाइप से एक कटोरी नुमा पीवीसी पाइप पहले से ही तैयार कर लिया था और इस पर हरी पेंट कर ली है। तो गाइस यहाँ पर जो आप छोटे छोटे छेद देख रहे हो, यहाँ पर मैंने कुछ इस टाइप से एक में फंसा दूंगा और गाइज जो मैंने मोटर पर होल किए थे मैं उसमें इसे फंसा दूंगा। तो चलिए मैं एक पीस आपको लगाकर दिखाता हूँ, फिर मैं सारे सेट कर लेता हूँ, फिर मैं आपको फाइनल इसकी लुकिंग दिखाता हूँ। तो गाइज यार यहाँ पर आप देख सकते हो मैं यहाँ पर कुछ इस टाइप से एक को इसमें फिक्स कर दूंगा। मैं यहाँ पर कुछ इस टाइप से इस कटोरी को फिक्स कर दूंगा। तो गाइज यार आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने कुछ इस टाइप से इसकी बहुत ही अच्छी जाली बना ली है, लेकिन यहाँ पर स्पेस कम है तो मैं आपको सही से दिखा नहीं पाऊंगा। इसके लिए मैं अभी बाहर जाऊंगा। इससे पहले कि मैं बाहर जाऊँ गाइज इसमें थोड़ा सा काम बाकी है। यहाँ पर इसके नीचे का जो पार्ट है जो काफ़ी ज़्यादा खुला हुआ है, मैं इसे भी बंद करने वाला हूँ। तो चलिए मैं फटाफट से इसे लॉक कर लेता हूँ और पूरी तरीके से इसे कंप्लीट कर लेता हूँ, फिर मैं बाहर चलता हूँ इसकी टेस्टिंग के लिए। तो गाइस यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने अपना पूरा पंखा कंप्लीट कर लिया है और ये आगे से कुछ इस टाइप से दिख रहा है। और गाइस सबसे पहले मैं आपको इसकी लुकिंग दिखा देता हूँ। तो गाइस पीछे से ये कुछ इस टाइप का दिख रहा है और चारों ओर से आप इसे देख सकते हो। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से नीचे मार्कर से काट कर इसके पावदान भी लगा दिए हैं कि इसकी लुकिंग गाइस काफ़ी ज़्यादा और अच्छी हो सके। तो चलिए गाइस अब फटाफट से इसकी टेस्टिंग करते हैं और आपको इसकी हवा की टेस्टिंग कराते हैं। तो गाइस यार यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने सारा सेटअप कंप्लीट कर लिया है। तो चलिए मैं अपना फ़ैन ऑन करता हूँ और मैं आपको इसकी स्पीड दिखाता हूँ और आपको एयर थ्रो भी इसका चेक करा देता हूँ। तो गाइस यार चलिए अपने फ़ैन को ऑन करते हैं। सबसे पहले मैं इस स्विच को ऑन करता हूँ और यहाँ पर ये जो पोटेंशियल मीटर लगाया है मैं इसकी स्पीड को धीरे धीरे बढ़ाता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसे ऑन करता हूँ। यहाँ पर गाइस आप साइड में देख सकते हो यहाँ पर मैंने कुछ इस टाइप से पोटेंशियल मीटर लगा रखा है। तो गाइस यार आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप से पोटेंशियल मीटर को ऑन कर दिया है और मेरा फ़ैन चलना स्टार्ट हो गया है। धीरे धीरे मैं इसकी स्पीड को बढ़ाता हूँ। तो गाइस यार आप देख सकते हो जैसे जैसे मैं इसकी स्पीड बढ़ा रहा हूँ फ़ैन की स्पीड बढ़ती जा रही है। आप इसकी साउंड भी सुन सकते हो। तो गाइस यार इसकी साउंड सुनने के लिए सबसे पहले आप देखिए ये अभी धीमे धीमे चल रहा है और मैं इसकी स्पीड बढ़ाता हूँ। तो गाइस यार आप इसकी साउंड सुन सकते हो ये कितनी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। चलिए मैं आपको एयर थ्रो भी इसका दिखा देता हूँ। गाइस यार इसका एयर थ्रो दिखाने के लिए मैंने ये कपड़ा ले लिया है। तो चलिए मैं आपको इसका एयर थ्रो दिखाता हूँ। तो गाइस यार ये कपड़ा मैंने लगभग इससे 2 से 3 फीट दूर रखा है और ये कपड़ा कितनी अच्छी तरीके से उड़ रहा है। तो गाइस यार आप देख सकते हो ये फ़ैन कितनी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है।